ऐसा कहा जाता है कि इश्क दो तरह का होता है, एक वो जो बयां हो जाए और दूसरा वो जो सिर्फ एक तरफा चलता रहे। पर उस इश्क के बारे में क्या कहेंगे जो कभी बयां नहीं हुआ पर खबर दोनों को है। कुछ ऐसे ही इश्क की दास्तान को बयां करती हुई ये कविता कि वो शायद मुझसे कुछ कहना चाहती है। देखती है मुझे हर लम्हा, पकड़े जाने पर नजरें चुराती है। वो रोजाना आती है मिलने मुझसे, पर बिन मिले लौट जाती है। वो शायद मुझसे कुछ कहना चाहती है। खामोश रहते हैं लब उसके, पर निगाहें सब कह जाती हैं। उठती झुकती पलकें उसकी, जाने कितने राज छुपाती हैं। देखती है मुझे हर लम्हा, पकड़े जाने पर नजरें चुराती है। वो शायद मुझसे कुछ कहना चाहती है। लिखती है कागज पर कुछ और फिर उसे मिटाती है, और फिर छोड़ कागज को वो ख्यालों में खो जाती है। देखती है मुझे हर लम्हा, पकड़े जाने पर नजरें चुराती है। वो रोजाना आती है मिलने मुझसे, पर बिन मिले लौट जाती है। वो शायद मुझसे कुछ कहना चाहती है। शुक्रिया। तू तू बन गई, मैं बन गया, पर तू और मैं हम न बन सके। है जिंदा तू आज भी और ले रहा हूँ सांसें मैं भी, पर तू और मैं साथ जी ना सके। बड़ी अजीब सी फीलिंग होती है ना, आप जिस इंसान से प्यार करते हो, जिसके साथ में आपने ताउम्र साथ रहने का सोच रखा है, वो इंसान अचानक से आपके लिए पराया हो जाता है। अब उसे छोड़कर जाना भी नहीं है, पर मजबूरी है कि नहीं, अब साथ रह भी नहीं सकते। कुछ ऐसी ही फीलिंग्स को एक्सप्रेस करती हुई ये कविता विदाई। मेरी मौत की खबर यारों उसे न देना, कह देना कि ठीक हूँ मैं। सच जान वो न रह पाएगी, वो तो पगली है न जी पाएगी। जब डोली उसकी वहां उठे तो जनाजा मेरा बढ़ा देना, कुछ यूं कि रास्ते में एक दीदार हो जाए। पर यारों उससे कुछ न कहना, सच जान वो न रह पाएगी, वो तो पगली है न जी पाएगी। जब फेरे वो ले वहां तो चिता मेरी जला देना, कुछ यूं कि आसमां में खुशियां संग हो जाएं उसके। पर यारों उससे कुछ न कहना, सच जान वो न रह पाएगी, वो तो पगली है न जी पाएगी। मेरा तो जीवन अंत हुआ, पर नई शुरुआत पर उसे बधाई देना। और जो पूछे वो कि कहाँ हूँ मैं, तो कह देना कि यहीं कहीं, पर हर लम्हा उसके पास हूँ मैं। पर यारों उससे कुछ न कहना, सच जान वो न रह पाएगी, वो तो पगली है न जी पाएगी। शुक्रिया।